हाय, गुड मॉर्निंग माय डियर स्टूडेंट। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट भक्ति सूफी ट्रेडिशन चैप्टर 6 क्लास 12th हिस्ट्री। इन दिस चैप्टर टुडे वी विल डिस्कस 5.2 द पॉपुलर प्रैक्टिसेस ऑफ इस्लाम। वी हैव रीड अबाउट सम इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अबाउट इस्लाम एंड इस्लामिक रूलर्स हु रूल्ड ऑन इंडिया फ्रॉम 8th टू 18th सेंचुरी एंड what was their religious policy, what was their political policy which was imposed on India. We have discussed in broad our previous video. Today we will discuss the popular practices of Islam. The development that followed the coming of Islam were not confined to ruling elites. In fact, they permeated for a wide through the subcontinent. Amongst different social state, peasants, artisans, warriors, merchants, to name a few, all those who adopted Islam accepted in the principle of five pillars of this faith that there is one God Allah and Prophet Muhammad is his messenger. Sahada, offering prayers five times a day, namaz, salat, gifts, alms, zakat, fasting during the month of Ramzan, and performing the pilgrimage to Makkah, Hajj. However, these universal features were often overlaid with diversities and practices derived from the sectarian affiliation, Sunni Shias, and influence of the local customary practices of converts from the different social milieu. For example, the Khozas, as a branch of the Islamic Shia sect, developed a new mode of communication, dismantling ideas derived from Quran through indigenous, literally, genres. These include the Jinan derived from the Sanskrit, Jinan meaning knowledge, the devotional poems in Punjabi, Multani, Sindh, Kakchi, Hindi and Gujarati, sung in a special rag during daily prayer meeting. Elsewhere, Arab Muslim tribes who settled along the Malabar coast, Kerala, adopted the local language, Malayalam. They also adopted local customs such as military and the matrilocal residence. What is the meaning of matrilocal? Matrilocal residence is the practices when women after marriage remain in their natal home with their children and the husbands, many come to stay with them. Matrilocal, you have read also chapter 3. The Matrilini, Matra Sattatmak Parivar. We will discuss when I will explain this paragraph. The complex blend a universal faith with the local traditions is perhaps best exemplified in the architecture of mosque. Some architecture feature of the mosque are universal, such as their orientation towards Makkah, evident in the placement of mihrab, prayers, nikah, and the minbar pulpit. However, there are the several features that show the variations, such as the roof and building materials. 6.9, 6.10, 6.11 figure. If you will see, then you can easily understand that the shape and structure of the mosque that was different in the southern part of India in Islam emerged in India first. Even their culture is also different. In Islam, the men dominate society, but the southern part of India, the Arab traders who were Islam, who established in India, started a new type of matrilocal residence culture. In the culture, they lived. They believe in the matrilineal. That is very important.
and the shape and size that was also different, but the basic structure that was same. It is like northern part of India, it is like Arabs also. Dear student, if you read this paragraph, then you can easily understand किस तरीके से लोगों में इस्लाम का प्रभाव फैला, इस्लाम के फाइव प्रिंसिपल्स क्या क्या थे, इस्लाम के आगमन के बाद जो परिवर्तन हुए वे शासक वर्ग तक ही सीमित नहीं थे, ये अभी तो पूरे महाद्वीप में दूर दराज तक विभिन्न सामाजिक समुदायों, किसान, शिल्पी, योद्धा, व्यापारियों के बीच फैल गए। इट वॉज वाइड स्प्रेड एमंग ऑल आर्टिसियंस, वॉरियर्स, पीजेंट्स, कॉमन पीपुल, ऑफिशियल्स, रूलर्स आल्सो। द ह्यूज अमाउंट पीपुल अट्रैक्टेड इस्लाम ड्यूरिंग दैट टाइम। जिन लोगों ने इस्लाम कबूल किया, द पर्सन हु एक्सेप्टेड इस्लाम, दे हैव टू फॉलो द फाइव इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ इस्लाम। फाइव प्रिंसिपल्स इस्लाम के क्या थे? तो फर्स्ट, अल्लाह एकमात्र ईश्वर है, ओनली वन गॉड दैट इज अल्लाह। पैगंबर मोहम्मद उनके रसूल या दूत या सहादा है। दिन में 5 बार नमाज पढ़ी जानी चाहिए, खैरात या जकात बांटनी चाहिए, रमजान के महीने में रोजा रखनी चाहिए और धार्मिक तीर्थयात्रा रिलीजियस पिलग्रिमेज मक्का या हज की यात्रा की जानी चाहिए। दैट इज द फाइव प्रिंसिपल विच हैव टू फॉलो ऑल द मुस्लिम्स इक्वली, नमाज, जकात, रोजा, हज एंड कलमा। कलमा इट मीन्स गॉड, दैट इज वन, दैट इज अल्लाह। जकात लोगों को गिफ्ट या डोनेशन। तो ये जो चीजें थी इनको सभी इस्लाम के फॉलोअर्स को मानना पड़ता, किंतु इन सार्वभौमिक तत्वों में अक्सर सांप्रदायिक सिया और सुन्नी की वजह से तथा स्थानीय जो धार्मिक क्रियाकलाप थे, लोकाचार थे, ये स्थानीय लोकाचारों से ये धर्म प्रभावित होता था। लोग जो बड़ी संख्या में इस्लाम की तरफ कन्वर्ट हुए थे, उन लोगों के माध्यम से भी इसमें परिवर्तन दिखाई दिया। उदाहरण के लिए अगर देखें तो एक खोजा इस्माइली सिया है समुदाय के लोग, खोजा समुदाय के लोग कुरान के विचारों की अभिव्यक्ति के लिए देसी साहित्यिक विधा का सहारा लिया। कुरान को उन्होंने एक नए रूप में लिखा फोक आइडियोलॉजी के आधार पर। वो लिखते हैं जीनन व्युत्पत्ति जिसकी संस्कृत सबसे हुई है, जीनन के आधार पर उन्होंने कुरान को एक बार फिर लिखा। भक्ति गीत जो राग से निबद्ध थे, पंजाबी, मुल्तानी, सिंधी, कच्छी, हिंदी और गुजराती में दैनिक प्रार्थनाओं के दौरान गाए जाते थे, इनके द्वारा लिखे गए ये जीनन, ये हाइम्स, ये प्रेयर्स। इसके अलावा अरब मुसलमान व्यापारी जो मालाबार तट केरल के किनारे बसे, उन्होंने न केवल स्थानीय मलयालम भाषा को अपना लिया, अभी तो स्थानीय जो समाज में प्रचलित मान्यताएं थीं, व्यवहार थे, रीति रिवाज थे, उन्हें भी एक्सेप्ट किया। जैसे मैटरलिनी, जैसे मैट्रिलोकल कल्चर को भी उन्होंने एक्सेप्ट किया। इस्लाम या एल्सवेयर अरब मुस्लिम स्टेटस सेटल एलॉन्ग द मालाबार कोस्ट, दे एक्सेप्टेड। एंड दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट द कॉम्प्लेक्स ब्लेंड ऑफ यूनिवर्सल फेथ विद द लोकल ट्रेडिशंस इन द परहैप्स बट एग्जाम्पलीफाइड इन द आर्किटेक्चर ऑफ मास्क्यू। आई हैव ऑल्सो डिस्कस अबाउट दैट द मास्क्यू आर्किटेक्चर दैट वॉज डिफरेंट। एक सार्वभौमिक धर्म की स्थापना आचारों के संग जटिल मिश्रण था। इस्लाम के अपने विश्वास भारत में आने के बाद भारतीय संस्कृति से प्रभावित हुए।
इसका सर्वोत्तम उदाहरण था मस्जिदों की निर्माण शैली, स्थापत्य कला, आर्किटेक्चर ऑफ द मॉस्क्यू। मस्जिदों में कुछ स्थापत्य संबंधी तत्व हैं जो सार्वभौमिक हैं, जो सभी जगह एक तरह है, समान है। जैसे इमारत का मक्का की तरफ मुंह, जो मेहराब प्रार्थना और मिनबार व्यासपीठ की स्थापना से लक्षित होता है। बहुत से तत्व ऐसे थे जिसमें भिन्नता देखी गई मस्जिद के स्थापत्य में, जैसे छत, छतों का निर्माण। यदि आप साउदर्न पार्ट ऑफ इंडिया के मॉस्क्यू को देखें तो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ इंडिया के मॉस्क्यू की तरफ नहीं है। यदि फिगर 6.9, 6.10, 6.11 को आप देखें तो आपको मस्जिदों का आकार घरों की तरह दिखाई देगा। इसमें मीनारें नहीं हैं, लंबे लंबे बुर्ज नहीं है, आर्क। इट इज इन सिंपल फॉर्म। तो ये जो परिवर्तन है ये अपने में यूनिक था उस समय जब भारत में इस्लाम आ रहा था, और आज भी कमोबेश ये व्यवस्था साउदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में आपको दिखाई देगी। इफ विल गो देयर यू कैन इजिली ऑब्जर्व इट। ये चीजें सबसे महत्वपूर्ण थी। अब इसके बाद इन चीजों के बारे में एक्सप्लेन करते हुए कहता है कि द नेम ऑफ द कम्युनिटीज, नेम्स ऑफ कम्युनिटीज क्या थे। वी ऑफन टेक द टर्म्स हिंदू एंड मुस्लिम्स फॉर द ग्रांटेड एज ए लेबल फॉर द रिलीजियस कम्युनिटीज। एट दीज टर्म्स डिड नॉट गेन करेंसी फॉर ए वेरी लॉन्ग टाइम। हिस्टोरियंस हु हैव स्टडीड संस्कृत टेक्स्ट एंड डिस्क्रिप्शंस डेटिंग बिटवीन द 8th एंड 14th सेंचुरी पॉइंट आउट दैट टर्म द मुसलमान और मुस्लिम वॉज वर्चुअली नेवर यूज इन स्ट्रीट पीपुल और ओकेजनली आइडेंटिफाई इन टर्म्स ऑफ द रीजन फ्रॉम विच दे केम। सो द टर्कीज रूलर्स वर डेजिग्नेटेड एज ए तुर्क, ताजिक वर पीपुल फ्रॉम तजाकिस्तान, पारसिक वर पीपुल फ्रॉम पर्सिया। समटाइम्स टर्म यूज द अदर पीपुल वर अप्लाइड टू द न्यू माइग्रेंट्स, फॉर इंस्टेंस द तुर्क अफगान्स एंड रिफर टू एज ए शेख एंड यवन अ टर्म यूज फॉर ग्रीक। नेम्स ऑफ कम्युनिटीज। इट इज वेरी स्ट्रेंज मैटर दैट नाउ दैट टाइम द वर्ड हिंदू एंड मुस्लिम इज वेरी फेमस, बट हियर आई वॉन्ट टू इन्फॉर्म यू दैट दीज वर्ड हिंदू एंड मुस्लिम नॉट प्रॉपरली एक्सप्रेस द रिलीजन। देर इज नो वर्ड बिफोर 14th सेंचुरी इन इंडिया फाइंड विच रिफ्लेक्टेड द रिलीजन लाइक हिंदू एंड मुस्लिम्स। एवरी वन इन द लिटरेचर इन द इंस्क्रिप्शंस वी हैव फाइंड द पर्सन्स हु इन्वेडेड इंडिया, द पर्सन्स हु अटैक्ड इंडिया, द पर्सन्स हु रीच्ड इंडिया। देवर इंट्रोड्यूस्ड बाई देयर एथनिक ग्रुप्स, देवर इंट्रोड्यूस्ड बाई देयर बर्थ ऑफ द प्लेस लाइक ताजिक तुर्किस्तान, पारसिक पर्सिया, यवन ग्रीक, मलेच्छ। इस तरह के तमाम सारे नाम आपको मिलेंगे। यू कैन फाइंड आउट द वेरियस नेम्स, देन यू कैन इजीली अंडरस्टैंड दैट द हिंदू एंड मुस्लिम देयर इज नो वर्ड बिफोर 14th सेंचुरी विच एक्सप्रेस एज नाउ ए डे। किस तरीके से भिन्न थी, कौन सी कम्युनिटी थी, तो कहता है कि सबसे महत्वपूर्ण है इन कम्युनिटीज के बारे में जब आप पढ़ते हैं, नाम इनके देखते हैं, तो कहता है कि हम अधिकतर हिंदू और मुसलमान जैसे शब्दों का धार्मिक समुदाय का निश्चित जो तक मान लेते हैं, किंतु सच तो यह है कि इन समुदायों का बहुत समय तक कोई प्रचलन नहीं था। जिन इतिहासकारों ने 8वीं से लेकर 14th सेंचुरी 8 टू 14th सेंचुरी के संस्कृत ग्रंथों और इंस्क्रिप्शंस का अध्ययन किया वे इस तथ्य को उजागर करते हैं कि मुसलमान शब्द का शायद ही कहीं प्रयोग हुआ हो। उसके विपरीत
लोगों का वर्गीकरण उनके जन्म स्थान के आधार पर किया गया, उनके ग्रुप के आधार पर किया गया। जैसे तुर्की मुसलमानों को तुर्क कहा गया, तजाकिस्तान से आए लोगों को ताजिक, पर्सिया से आए लोगों को पारसी, और कभी कभी अन्य लोगों को भी कुछ नाम दिए गए उनके प्रवास क्षेत्र के नाम पर, अफगान, अफगानी, तुर्क, तुर्की, और मलिक्ष जो बाहर से आए थे। इसके साथ ही साथ कुछ वर्ड जैसे यवन जो ग्रीक्स के लिए थे, यूनानियों के लिए थे, इस तरह के शब्दों का प्रयोग मिलता है। इन प्रवासी समुदायों के लिए एक अधिक सामान्य शब्द मलिक्ष था, जो इस बात की ओर इंगित करता है कि वह वर्ण तथा नियमों का पालन नहीं करते थे। ऐसी भाषाएं बोलते थे जो संस्कृत से नहीं उत्पन्न हुई थी, हालांकि ऐसे शब्द में हीन भावना निहित थी, किंतु इन्हें एक ऐसे स्पष्ट मुसलमान धार्मिक समुदाय के लिए शायद ही प्रयुक्त किया जाता था जो हिंदू समुदाय के विपक्ष में हो। जैसा कि हमने अध्याय 5 में देखा, हिंदू शब्द अनेक तरह से इस्तेमाल किया जाता था और इसे धार्मिक समुदाय के अर्थ में सीमित नहीं किया जा सकता है। धर्म के रूप में ही सिर्फ इसे मान लें ऐसा नहीं है। द मोरल जनरल टर्म दीज माइग्रेंट्स कम्युनिटीज वॉज मलिक्ष, इंडिकेटिंग दैट दे डिड नॉट ऑब्जर्व द नॉर्म्स ऑफ द कास्ट सोसाइटी एंड स्पोक लैंग्वेज दैट वर नॉट डिराइव फ्रॉम संस्कृत। सच टर्म्स समटाइम्स हैड द डेरोगेटरी कन्वेंशंस बट दे रिलाइड द डिनोटेड अ डिस्टिंक्ट रिलीजियस कम्युनिटी ऑफ द मुस्लिम्स इन पोजिशन टू हिंदू। एंड एज वी सॉ द टर्म हिंदू वॉज यूज इन द वेराइटी ऑफ वेज, नॉट नेसेसरी रिस्ट्रिक्टेड टू ए रिलीजियस कनेक्शन, विच आई एक्सप्लेन। देन यू प्रिजर्व योर माइंड दैट वर्ड हिंदू एंड मुस्लिम, इट इज नॉट प्रॉपरली एक्सप्रेस द रिलीजन हिंदू एंड मुस्लिम। वर्ड हिंदू एंड मुस्लिम इज नॉट एक्सप्रेस द रिलीजन हिंदू एंड मुस्लिम, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट टॉपिक, द ग्रोथ ऑफ सूफिज्म। इन द अर्ली सेंचुरी ऑफ इस्लाम, अ ग्रुप ऑफ रिलीजियस माइंडेड पीपुल कॉल्ड सूफी टर्न टू असेक्टिज्म एंड मिस्टिसिज्म इन द प्रोटेस्ट अगेंस्ट द ग्रोइंग द मेटलिज्म द खलीफ़ास एंड द रिलीजियस एंड द पोलिटिकल इंस्टीट्यूशन। दे वर क्रिटिकल ऑफ द डॉगमेटिक डेफिनेशंस एंड स्कॉलास्टिक मेथड्स ऑफ द इंटरप्रिटेटिंग द कुरान एंड सुन्ना अडॉप्टेड बाय थियोलॉजियंस। इन स्टीड दे लेड एम्फेसाइज ऑन सीकिंग सल्वेशन थ्रू इंस्टेंस ट्यूशन एंड लव फॉर गॉड बाय फॉलोइंग हिज कमांड्स एंड बाय फॉलोइंग द एग्जांपल ऑफ द प्रॉफेट मोहम्मद हुम दे रिगार्डेड एज अ प्रॉफेट ह्यूमन बीइंग। द सूफी दज सॉट एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ द कुरान ऑन द बेसिस ऑफ देयर पर्सनल एक्सपीरियंस। सूफी मत का विकास कैसे हुआ, तो कहते हैं इस्लाम में, इस्लाम की प्रारंभिक शताब्दियों में धार्मिक और राजनीतिक संस्था के रूप में खिलाफत की बड़ी महत्वपूर्ण स्थिति प्राप्त कर ली। ये लोग जो इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट प्रैक्टिसेस के विरोधी थे, इन लोगों ने इस्लाम का एक नया स्वरूप विकसित किया, यही सूफिज्म कहलाया। इस्लाम के कट्टरता के खिलाफ जो आध्यात्मिक विचारधारा उत्पन्न हुई, इन आध्यात्मिक लोगों का राष्ट्रवाद और वैराग्य की ओर झुकाव बढ़ा, इन्हें सूफी कहा गया। इन लोगों ने जो रूढ़िवादी परिभाषाओं तथा धार्मिक विद्वानों द्वारा, इस्लामिक धार्मिक विद्वानों द्वारा की गई व्याख्याओं का विरोध किया, आलोचना की, इसके विपरीत उन्होंने
अल्लाह से आसानी से इंटरेक्शंस करने के लिए उसकी एक स्पिरिचुअल एक्सप्लेनेशन किया। इन लोगों ने रूढ़िवादी परिभाषाओं और धर्माचार्यों द्वारा की गई कुरान की सुनना, पैगंबर के व्यवहार की बौद्धिक व्याख्या की आलोचना की। उसके विपरीत उन्होंने मुक्ति की प्रति प्राप्ति के लिए मुक्ति की प्राप्ति के लिए ईश्वर की भक्ति और उनके आदर्शों का पालन पर बल दिया, लाइक भक्ति ट्रेडिशंस। इन लोगों ने भी अल्लाह से इंटरेक्शन के लिए भक्ति का माध्यम एक्सेप्ट किया। उसी को इन्होंने प्रचारित और प्रसारित किया। उन्होंने पैगंबर मोहम्मद को इंसान कामिल या सर्वोत्तम इंसान के रूप में बताते हुए उनका अनुसरण करने की सीख दी। सूफियों ने कुरान की व्याख्या अपने निजी अनुभवों के आधार पर किया, ये सबसे महत्वपूर्ण था। इस तरीके से एक नया रिलीजियस रिफॉर्म हमें इस्लाम के अंदर दिखाई देता है। सूफी सेंट देवर हाईली अपोज द एक्सट्रीम प्रैक्टिस ऑफ इस्लाम, द डिनाइड द एक्सप्लेनेशन ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद एज ए उलेमा एक्सप्लेन्ड, इवन दे बिलीव दैट प्रॉफिट मोहम्मद वाज इंसान ए कामिल या सुपीरियर ह्यूमन इन द वर्ल्ड, दे बिलीव दैट ही वाज सहादा ऑफ इस्लाम, ही वाज सहादा ऑफ अल्लाह, बट एक्सेप्टेड दे फेल्ड दैट विदाउट रिचुअल एंड एक्सट्रीमिज्म वी कैन फ्लोरिस ऑन द बेसिस ऑफ लिबरल अप्रोच ऑफ द इस्लाम, वी कैन एक्सपेंड इन द वर्ल्ड वाइड लेवल। दे बिलीव, उनका ऐसा विश्वास था कि मौलानाओं के द्वारा जो प्रॉफेट मोहम्मद की व्याख्या की गई वो इसके विरुद्ध थे। उन्होंने इस्लाम की एक नई व्यवस्था जो तर्कों के आधार पर थी उसको स्वीकार किया। उन्होंने अल्लाह के तक पहुंचने के लिए सभी को भक्ति का मार्ग बताया। मुक्ति के लिए सभी लोग आसानी से इससे इंटरेक्ट हो सकते थे। खानका एंड सिलसिला। बाय द 11th सेंचुरी सूफिज्म इवॉल्व्ड इनटू वेल डेवलप्ड मूवमेंट विद द बॉडी ऑफ लिटरेचर and the Quranic studies and the Sufi practices. Institutionally, the Sufi began to organize communities around the hospic of the Khanqa, Persian controlled by the teaching master known as Sheikh in the Arabic Peer or the Murshid in Persian. He enrolled the disciples, Murid, and the appointed a successor, Khalifa. He established rules for spiritual conduct and interactions between imams as well as between the lay person and the masters. Sufi silsila began to crystallize in different part of the Islamic world around the 12th century. The word silsila literally meaning a chain, signifying a continuous link between the master and disciples, stretching as the unbroken spiritual genealogy in the Prophet Muhammad. It was through the channel that spiritual power and blessing were transmitted to devotees. Special rituals of initiations were developed in which initiates took an oath to allegiance, wore a patched the garment and shaved their hair. When the Sheikh died, his tomb, shrine, dargah, a Persian term, migrant's court, became the center of devotion
for his followers. This encouraged the practices of pilgrimage or ziyarat to his grave, particularly on the death anniversary or urs, or marriage, signifying the union of the soul with God. This was because people believed that in the death silent, death saint were united with God and were thus closer to him than when living. People sought their blessings to attain the material and spiritual benefits. Thus evolved the cult of Sikh revered as Wali. In this paragraph, we can easily understand the practice of Sufism. What is Khanqa, what is Silsila, who were Khalifas, कौन कौन लोग थे, कैसे थे, इन चीज़ों के बारे में इस पैराग्राफ में एक्सप्लेन किया है। खानका और सिलसिला क्या थी। 11th सेंचुरी तक आते आते सूफिज़म पूर्ण रूप से विकसित स्तर पर पहुंच गया था, एक महत्वपूर्ण आंदोलन के रूप में विकसित हो चुका था। सूफी अपने एक संगठन, समुदाय, खानका के इर्द गिर्द स्थापित करते थे। सूफी अपने आसपास के क्षेत्रों पे खानका, जहाँ वो रहते थे, खानका बनाते थे। खानका का नियंत्रण शेख, पीर अथवा मुर्शीद के हाथ में था और अनुयायियों को मुरीद कहते थे, अनुयायियों की भर्ती की जाती थी खानका में। और अपने वारिस को उन्हीं अनुयायियों में, उन्हीं फॉलोअर्स में से शेख अपॉइंट कर देता था। आध्यात्मिक व्यवहार, नियम निर्धारित करने का काम खानका में रहने वाले लोगों के लिए पीर करते थे। सिख जन सामान्य के बीच जो रिलेशंस था उसको सामान्य और निश्चित करने का जिम्मेदारी सिख के ऊपर थी, सूफी सेंट के ऊपर थी। सूफी सेंट इन बातों का ध्यान रखते थे कि समाज का हर वर्ग एक सिमिलरिटीज के आधार पर वहाँ रहे। 12th सेंचुरी तक आते आते इस्लामी दुनिया में सूफी सिलसिलों का गठन होने लगा। सिलसिला का शाब्दिक अर्थ है जंजीर, चेन, जो शेख और मुरीद के बीच के अंतर, जो शेख और मुरीद के बीच के अंतर को ख़त्म कर दे। वो निरंतर एक दूसरे से जुड़े रहें, सिलसिला इट मीन्स चेन। और ये चेन कहाँ तक जाएगी, तो कहता है जिसकी पहली अटूट कड़ी पैगंबर मोहम्मद से जुड़ी है। इस कड़ी के द्वारा आध्यात्मिक शक्ति और आशीर्वाद मुरीदों तक पहुंचता है। दीक्षा के विशिष्ट अनुष्ठान विकसित किए गए जिनमें दीक्षित को निष्ठा का वचन देना होता था और सिर मुड़ाकर ठेगड़ी लगे वस्त्र धारण करते थे। पीर की मृत्यु के बाद, टीचर्स की मृत्यु के बाद, उसकी दरगाह, फारसी में इसका अर्थ दरबार, दरगाह का अर्थ होता है दरबार, उसके मुरीदों के लिए भक्ति का स्थल बन जाते थे। इस तरह पीर की दरगाह पर जियारत के लिए जाने की, खास तौर से उसकी बरसी के अवसर पर परिपाटी चलने के लिए, इस परिपाटी को उर्स, विवाह, मायने, पीर की आत्मा का हिस्सों में मिलन, उर्स का मतलब था जिस दिन टीचर्स की मृत्यु हुई, जिस दिन टीचर की आत्मा गार्ड में जाके समाहित हो गई, मिल गई, उसको वो उर्स के रूप में मनाते थे, त्यौहार के रूप में मनाते थे। क्योंकि लोगों का मानना था कि मृत्यु के बाद पीर ईश्वर से एकीभूत हो गए, मिल गए, और इस तरह पहले की बजाय उनके अधिक करीब हो गए। लोग आध्यात्मिक और ऐहिक कामनाओं की पूर्ति के लिए इनका आशीर्वाद लेने जाते थे। और यहाँ से एक नई परिपाटी शुरू हुई। अगर आप एक पॉइंट और देख लें लास्ट का, जब कहता है कि आउटसाइड द खानका सम मैस्टिकल इनिशिएटेड मूवमेंट्स बेस्ड ऑन द रेडिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ द सूफी आइडियल्स, कुछ रहस्यवादियों ने सूफी सिद्धांतों की मौलिक व्याख्या के आधार पर नवीन आंदोलनों की नींव रखी। सूफिज्म के आधार पर नए सेक्ट बने। मैनी स्क्रॉन्ड द खानका एंड टू द मेंडेंसी द ऑब्जर्व सेलिबेसी
they ignored rituals and observed extreme forms of the asceticism. They were known by different names: Kalandars, Madari, Malang, Haidari, etc. Because of their the deliberate defiance of the Sharia, they were often referred to as Besharia, in the contrast to the Besara Sufi who complied with it. कुछ रसवादियों ने जो सूफी व्याख्याओं के आधार पर नवीन आंदोलनों की नींव रखी, खानकाहों से बाहर रहने लगे, खानकाहों का बहिष्कार कर दिया, तिरस्कार कर दिया, और रहस्यवादी फकीर की जिंदगी जीते थे। निर्धनता, ब्रह्मचर्य उन्होंने गौरव प्रदान किया, सेलिबेसी को बहुत महत्व दिया उन लोगों ने। उन्हें विभिन्न नामों से जाना जाता है, जैसे कलंदर, मदारी, मलंग, हैदरी, कई सारे नाम दिए गए। सरिया की अवहेलना करने वाले लोग बेसरा का है, और इस तरह उन्हें सरिया का पालन करने वाले लोग बासरा सूफियों की अलग करके देखा जा सकता है। तो बेसरा और बासरा दो चीज़ें आपको यहाँ पे मिली। इन चीज़ों को देख के आप समझ गए होंगे कि सूफिज़म क्या है। नेक्स्ट वीडियो में हम सूफिज़म को एक नए रूप में थोड़ा सा स्वरूप देने का प्रयास करेंगे, और फिर चिश्ती सिलसिले के बारे में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। ओके, गुड बाय एंड टेक केयर।